केकेआर के लिए यार ये मैच बहुत बड़ा मैच है जो आज खेले जाने वाला है, खास करके पंजाब के लिए। जो पंजाब की पिछले मैच में भाई धुलाई की है अभिषेक शर्मा ने, उससे ये उबर पाएंगे या नहीं पाएंगे, क्योंकि खराब इन्होंने बॉलिंग की, खराब इन्होंने फील्डिंग की। अर्शदीप बॉल लेकर भागे थे, वो बचने के लिए भागे थे, बेट बॉल लेकर नहीं दे सके, तो अभिषेक शर्मा ने खूब पीटा इनको यार। तो अब ये सोचना पड़ेगा ये वापसी करेंगे या नहीं करेंगे आज। तो बाकी भाई पीएसएल भी चल रही है, बाबर बार बार फ्लॉप हो रहे हैं, वहां बंदे उड़ाए जा रहे हैं, नाम में हेयर ड्रायर दिया जा रहा है और मोटर घटिया सी मोटरसाइकिल दी जा रही है नाम में। फिर बोलते हैं लोग हमारा मजाक उड़ाते हैं। भाई बंदा उड़ाने की क्या जरूरत थी, क्रिकेट उड़ाओ ना, क्रिकेट सीखो, बॉल को उड़ाओ, नहीं उड़ाई जा सकती। तो ये तो बात है पीएसएल की। बाबर फ्लॉप हो गया, बाबर हो रहे हैं फ्लॉप। रिजवान भाई जीतने का नाम नहीं ले रहा, वहां पे लर्न मिल रही है। इनकी तरफ बार में आते हैं, पहले पंजाब की तरफ आ जाए। हमारा पंजाब है भाई, ये ऐसा ही करता है हर सीजन। ये पंजाब किंग्स वाले हैं, हर सीजन यही करते हैं। पहले 2-3 मैच जीत जाएंगे, उम्मीदें जगा जाएंगे, फिर जाकर ये कहीं सो जाएंगे, फिर दिमाग पता नहीं कहां रख के आ जाएंगे और ये सो जाएंगे। तो ये तो बनता है इनका काम। उस दिन 250 रन आपने लगा लिए बोर्ड पे यार, अच्छी बॉलिंग करनी थी, एक विकेट लेनी थी, वो अभिषेक शर्मा की, वो ही रुका हुआ था, उसके लप्पे चल रहे थे उस दिन। वो लप्पेबाज लप्पे मार रहा था, आप लप्पे खाए जा रहे हैं। जहां पे वो बॉल चाहता था वहीं पे बॉल करवाई है भाइयों ने, पूरा साथ दिया है अभिषेक शर्मा का। बे आप भाई फॉर्म में आ जाओ। ट्रेवर हेड को भी मौका दिया है, हेड को भी पूरा मौका दिया है भी आप दोनों भाई फॉर्म में आ जाओ, हमें पीटो, फिर आपकी टीम भी जाग जाएगी। अब वो भी टीम जाग चुकी है और कल भाई सीएसके भी जाग चुका है, उस दिन मुंबई इंडिया भी जाग चुके हैं। ये सब मेहरबानी है, एक तो दिल्ली वालों की मेहरबानी है, एक ये पंजाब किंग्स वालों की मेहरबानी है, ऊपर से एक लखनऊ वालों की मेहरबानी है। ये ऋषभ पंत साहब हो जाए या अय्यर हो जाए या दिल्ली वाले हो जाए, अक्षर पटेल या केएल राहुल हो जाए, इन्होंने ये फिर से ये तीनों टीमें फिर से खड़े कर दी हैं। अब ये तीनों टीमें फिर मुकाबले में वापस आ चुकी हैं, ये आईपीएल में वापसी कर चुकी हैं तीनों टीमें, चाहे वो सनराइजर हैदराबाद हो, चाहे मुंबई वाले हो, चाहे चेन्नई वाले हो, ये टीमें कर चुकी हैं वापसी। तो आज यार अर्शदीप, तकरीबन यार अर्शदीप को बॉल तो अच्छी करानी चाहिए यार। अर्शदीप उस दिन बचा है, तकरीबन बचता ही रहा है यार उस दिन, आप दूर दूर बॉल फेंक रहा है उसकी रडार से। भाई आपको विकेट लेने के लिए भेजा गया, ऐसे बचने से मैच थोड़ी बच पाएगा, आपको उसकी विकेट निकालनी थी, उसका डंडा निकालना था। तो यॉर्कर कहां गई आपकी, और कहां गई बाउंसर है यार, कुछ तो फेंको, उसको आउट करना है भाई, विकेट पे तो बॉल फेंको। इतनी इतनी दूर बॉल कर रहे हो अभिषेक शर्मा से कि वो कहीं 6 ना लगा दे मेरे को। यार डरना है तो खेलना क्यों है भाई। 250 रन आपके पास है, एक विकेट की जरूरत थी, वो विकेट निकल जाती है अभिषेक शर्मा की, आप मैच जीत जाते आसानी से। इतना बड़ा मैच बनाकर आप हार गए उस दिन मैच यार। यही होता है हर सीजन में, पंजाब किंग्स वालों का यही होता है भाई। ये उम्मीदें जगाते हैं, पहले 2-3 मैच जीतते हैं, जो हमारे जैसे फैन है वो देखते रह जाते हैं, इनको सपोर्ट करो जी, सपोर्ट करो जी, पहले 2-3 मैच जीत जाएंगे, हम लोग खुश हो जाएंगे, उसके बाद फिर वही हाल, फिर 2-3 हार लग जाती है और ये 6वें नंबर पे या 7वें नंबर पे या 8वें नंबर पे फिनिश करते हैं पंजाब वाले। हर सीजन इनका यही हाल है। बाकी केकेआर आ रहा है भाई, केकेआर की टीम तकड़ी है भाई, दोनों के पास असल में बल्लेबाजी तकड़ी है, पर केकेआर के पास साथ में बॉलिंग भी अच्छी है भाई। चाहे वरुण चक्रवर्ती हो जाए, चाहे वो राणा साहब हो जाए, हर्षित राणा, चाहे वो वैभव अरोड़ा हो जाए या सुनील नारायण हो जाए, वो सभी अच्छी बॉलिंग करते हैं। तो पंजाब वालों को देखना चाहिए यार, आपको बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी अच्छी करनी पड़ेगी। और चाहल साहब को भाई कैच भी पकड़े, जो भी चाहल है आपके, वो कैच भी तो पकड़े यार। अकेला बॉलिंग कराने से काम थोड़ी चलेगा, फील्डिंग भी अच्छे करें ना। फील्डिंग आप कैच छोड़ते रहोगे, एक बैट्समैन को आप 2 मौके 3 मौके ऐसे देते रहोगे तो आपको छोड़ेगा थोड़ी यार। वो भी अभिषेक शर्मा जैसा बैट्समैन जो ऐसे पिटाई लगाता है, पता नहीं कहां का यार, कब उठ के आता है, कुंभकर्ण की तरह आता है, जब आता है तो खूब मारता है, ऐसे तो पिटाई लगाता है। तो ये भी देखना पड़ेगा। बाकी आज पीएसएल का भी मैच है भाई, वो भी देखने वाला होगा शायद।
कराची और लाहौर के बीच सॉरी, कराची और लाहौर के बीच मैच है भाई, वो मैच भी देखने वाला होगा। बाकी यार पीएस में क्राउड नहीं आ रहा है, क्राउड इसलिए नहीं आ रहा है भाई साहब आप ड्रामे ही ऐसे करते हैं, हरकतें ऐसी कर रहे हो। एक तो भाई कोई क्राउड इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि लोकल प्लेयर कोई काम अच्छा करके दे नहीं रहा। जो साहबजादा फरहान ने कल 100 लगाया है, ऐसे प्लेयर चाहिए ना जो अच्छे परफॉर्मेंस दे, तभी तो पीएसएल चलेगी, तभी तो क्राउड आएगा आपका देखने के लिए। क्राउड तभी आता है जब लोकल प्लेयर कुछ ना कुछ करते हैं ना, जैसे इधर अभिषेक शर्मा कर रहा है, जब प्रयास आर्या कर रहा है, अभी जो बल्लेबाज अच्छी बैटिंग करके दिखाते हैं, तभी लोकल क्राउड आएगा ना। अब पंजाब का क्राउड भी तभी देखने जाएगा जब ऊपर से प्रभ सिमरन कुछ करेगा, जहाँ अय्यर साहब कुछ करेंगे, जहां फिर प्रयास आर्या कुछ करेगा, जहां अर्शदीप जो लोकल बॉय है वो विकेटें निकालेगा, ऐसे ही क्राउड आता है। तो वहां पे यार फॉरेनर कर रहे हैं अपना, फॉरेनर कर रहे हैं अच्छी बैटिंग, अच्छी परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं पीएसएल में, तो वहां पे आप इनाम भी क्या दे रहे हो यार, वो हेयर ड्रायर और मोटरसाइकिल, वो 20-30 हजार रुपए का मोटरसाइकिल होगा इंडिया का, वो मोटरसाइकिल दे रहे हो यार, नीले कलर का एक मोटरसाइकिल है वो दे रहे हो, और हेयर ड्रायर दे रहे हो, बाल सुखाने की मशीन जो शायद वो बेंस को दी गई है, वो जेम्स बेंसा उसको दी गई है हेयर ड्रायर की, वो अपने जो बाल सुखाने वाली मशीन दी गई है। वो भाई वहां इंग्लैंड में 2 या 3 पाउंड की मिल जाएगी, और 2-3 पाउंड के लिए वो मैन ऑफ का मैच उसको दी गई है हेयर ड्रायर। कर लो जी बात, ये तो बात है भाई। ऐसी मशीन 2-3 पाउंड की मशीन आप दोगे नाम में यार, इससे अच्छा कोई ट्रॉफी दे दो यार। अगर पैसा नहीं है तो ट्रॉफी दे दो, आपकी इज्जत भी रह जाएगी, तो ट्रॉफी देनी चाहिए। तो बाकी यार भाई देखना पड़ेगा आज पंजाब को करनी पड़ेगी अच्छी बैटिंग भाई, अच्छी बैटिंग करेगा पंजाब तभी जीतेगा, बॉलिंग भी अच्छी करनी पड़ेगी साथ में। तो केकेआर के पास बॉलिंग भी अच्छी है, बैटिंग भी अच्छी है, और अजिंक्य रहाणे भाई शायद 2026 के वर्ल्ड कप की तैयारी कर रहे हैं, T20 का जो वर्ल्ड कप आने वाला है भाई। अजिंक्य रहाणे भी इस रिटायर होने की उम्र में रुक नहीं रहे हैं, अच्छी बैटिंग करके दे रहे हैं, और क्या शानदार कप्तानी करते हैं। कप्तानी तो आपने उनकी बीजीटी में भी देखी है, जब जीत के आए थे ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, वो पंत ने अच्छे स्कोर बनाए थे, तब भी आपने देखा था अजिंक्य रहाणे कप्तानी अच्छी करते हैं भाई। आजकल तो T20 में बैटिंग भी बहुत शानदार करते हैं, बहुत शानदार छक्के लगाते हैं भाई। तो अजिंक्य रहाणे को पकड़ना पड़ेगा, उनकी तरफ से वेंकटेश को पकड़ना पड़ेगा भाई, ऊपर से सुनील नारायण है, उनके लप्पे चल जाते हैं, उनके लग जाते हैं टुल्ले, तो उनको भी पकड़ना पड़ेगा भाई। तो ये भी देखना पड़ेगा आपको। बाकी पंजाब की टीम भी ठीक है, पर आपने उस दिन जैसे हारे हो ना, ऐसे हारना थोड़ी चाहिए यार। अगर आप 250 रन चेंज करवा देंगे आसानी से, तो क्या फायदा है यार आपके पास अर्शदीप होने का। अर्शदीप इस वक्त दुनिया का नंबर 1 बॉलर है T20 में, तो क्या फायदा उसका यार, अगर वो विकेट नहीं निकाल के देगा आपको। अर्शदीप को चाहिए ऊपर से विकेट निकाल के दे, तो विकेट निकालनी है भाई आपने। तो बाकी यार एक यूट्यूब की बात करूं यार, यूट्यूब वाले भाई टीम सुन ले मेरी पुकार भाई, मेरी वीडियो आगे तक तो पहुंचाओ लोगों तक। अगर लोगों तक मेरी वीडियो जाएगी नहीं, लोग देखेंगे नहीं, तो जंगल में मोर नाचा भाई किसने देखा। अगर वीडियो आप लोगों तक पहुंचाओगे, फिर देखना ना देखना वो उनका काम है, उन पे छोड़ दीजिए भी वो लाइक करते हैं या डिसलाइक करते हैं। तो वीडियो तो पहुंचाइए मेरी लोगों तक। तो थैंक यू दोस्तों, ये मेरी वीडियो यहीं तक थी। थैंक यू वेरी मच।